Hello students, how are you? Today I'll take up part 2, the Shehnai of Bismillah Khan from the Sound of Music, class 9. This lesson is an effort to understand Indian classical musicians and instruments, especially the origin of the Shehnai and Shehnai Maestro, Ustad Bismillah Khan. Emperor Aurangzeb banned the playing of a musical instrument called the pungi in the royal residence, for it had a shrill, unpleasant sound. Pungi became the generic name for reeded noisemakers. Few had thought that it would one day be revived. A barber of a family of professional musicians who had access to the royal palace decided to improve the tonal quality of the pungi. He chose a pipe with a natural hollow stem that was longer and broader than the pungi and made 7 holes on the body of the pipe when he played it, closing and opening some of these tubes. Soft and melodious sounds were produced. He played the instrument before royalty and everyone was impressed. The instrument, so different from the pungi, had to be given a new name. As the story goes, since it was first played in the Shah's chamber and was played by a Nai barber, the instrument was named the Shehnai. So what we learn from this paragraph, Aurangzeb ne apne jo royal residence mein pungi bajane ki mana hi kar di, kyunki pungi jo pehle kisi ne pungi ka invention kiya tha, and someone tried to play the pungi, okay, but usmein se jo awaz aati thi pungi mein se, uski awaz bahut shrill aur ekdam tikhi awaz thi jo kaan mein bahut zyada hurt karti thi, isliye koi bhi pungi nahi baja sakta tha. उनके जो रॉयल पैलेस में एक बारबर आया करता था, जो नाई जिसको कहते हैं, जो बाल काटता है, ओके, उसने एक पाइप लिया जिसका नेच हॉलो स्टेम था और वो थोड़ा सा लॉन्गर और ब्रॉडर था पुंगी से, देखो फिगर में, और उसने 7 होल्स बना दिए उसके बॉडी पर और उसके बाद उसको प्ले करना शुरू किया. जब उसने प्ले किया तो उसने कभी कभी एक एक होल्स बंद किए, कभी कोई होल बंद किया और उसमें एयर ब्लो करने की कोशिश करी. तब उसने एक बहुत ही मेलोडियस साउंड उसको सुनाई पड़ने लगी और उसने फिर यही इंस्ट्रूमेंट को लेकर औरंगज़ेब के सामने पेश किया. औरंगज़ेब वॉज वेरी इम्प्रेस्ड और उसने बोला, ये तो पुंगी जैसा नहीं है, तो हम लोग इसको एक नया नाम देना चाहिए इस इंस्ट्रूमेंट को. हम लोग ने क्या सोचा कि ये जो राजा था तब उनको शाह कहते थे, तो शाह के राजमहल में ये बजाया गया है और बजाने वाला एक नाई है, तो दोनों मिलाकर उन्होंने इस इंस्ट्रूमेंट का नाम रखा शहनाई. अब आगे क्या हुआ? द साउंड ऑफ द शहनाई बिगैन टू बी कंसिडर्ड ऑस्पिशियस एंड फॉर दिस रीजन इट इज स्टिल प्लेड इन टेम्पल्स एंड इज एन इंडिस्पेंसिबल कॉम्पोनेंट ऑफ एनी नॉर्थ इंडियन वेडिंग. इन द पास्ट द शहनाई वॉज पार्ट ऑफ द नौबत और ट्रेडिशनल ensemble of 9 instruments found at royal courts. Till recently, it was used only in temples and weddings. The credit for bringing this instrument onto the classical stage goes to none other than Ustad Bismillah Khan, जिसके बारे में ये lesson है. अब देखो, हम लोग कभी भी कोई भी wedding में जाते हैं, ज़्यादातर north Indian weddings में, वहाँ पर शहनाई का music बजना बहुत ज़्यादा एक important है, auspicious है, अच्छी बात है, एक holy फीलिंग आती है शहनाई सुनकर. पहले रॉयल कोर्ट्स में 9 इंस्ट्रूमेंट्स हुआ करते थे, उसमें से एक इंस्ट्रूमेंट शहनाई भी हुआ करता था. अब काफ़ी सालों से जो शहनाई है वो टेंपल्स में यूज़ हो रही है, वेडिंग्स में यूज़ हो रही है, और जो शहनाई को क्लासिकल स्टेज पर लाने का काम सबसे पहले किसने किया? उस्ताद बिस्मिल्ला खान ने. नाउ एज अ 5-year-old बिस्मिल्ला खान प्लेड गिली डंडा नियर pond in the ancient estate of Dumrao in Bihar. He would regularly go to the nearby Bihariji temple to sing the Bhojpuri Chaita, at the end of which he would earn a big laddu weighing 1.25 kg, a prize given by the local Maharaja. This happened 80 years ago
and the little boy has traveled far to earn the highest civilian award in India, the Bharat Ratna. अब क्या हुआ, जब बिस्मिल्ला खान छोटे से बच्चे थे 5 साल के, तो वो गिल्ली डंडा खेलते रहते थे एक छोटे से तालाब के पास डुमराव बिहार में, और वो हमेशा हर रोज़ वहाँ पर बिहारी जी ऑल ऑफ यू नो कृष्ण भगवान का टेंपल था, और वहाँ पर वो लोग वहाँ पर जो भोजपुरी का चहेता है वो सिंग किया करते थे, और वो रोज़ वहाँ जाता और उसकी आवाज़ इतनी सुरीली थी और अच्छी से वो सिंग करता था, तो वहाँ के महाराजा रोज़ जो सबसे अच्छा गाना गाए उसको एक प्राइज़ दे रहा था, और वो प्राइज़ क्या थी, ये देखो पिक्चर में बिग लड्डू 1.25 kg का, और ये 80 ईयर्स पुरानी बात है, और ये लड़का रोज़ वहाँ जाकर वो वहाँ पर भोजपुरी चहेता गाता था, और अब वो लड़का धीरे धीरे बड़ा हो चुका था, एंड ये छोटा सा लड़का उसने सिंगिंग कहाँ से शुरू करी, वो बिहारी जी की टेंपल से, और आज सालों बाद उसको हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड इंडिया में, जो हाईएस्ट अवार्ड जो देते हैं सिविलियन अवार्ड, दैट इज़ द भारत रत्न से उनको सम्मानित किया गया है. नाउ बॉर्न ऑन 21 मार्च 1916, बिस्मिल्ला बिलोंग्स टू अ वेल नोन फैमिली of musicians from Bihar. His grandfather Rasool Bakhsh Khan was the Shehnai Nawaz of the Bhojpur King's court. His father Paigambar Bakhsh and other paternal ancestors were also great Shehnai players. So Bismillah Khan was born on 21st March 1916 and he belonged to a very well-known family of musicians from Bihar. उसके जो grandfather थे दादाजी, उनका नाम था Rasool Bakhsh Khan, और उनके father का नाम था Paigambar Bakhsh, और उसके बहुत सारे paternal जो father के side के जो ancestors थे वो सारे great Shehnai players थे. तो naturally जिसके family में इतना सारा music run करता हो, then naturally this boy also had to be a musician itself. Now, the young boy took to music early in life. At the age of 3, when his mother took him to his maternal uncle's house in Benares, now Varanasi, Bismillah was fascinated watching his uncle's practice the Shehnai. Soon, Bismillah started accompanying his uncle Ali Bakhsh to the Vishnu temple of Benares, where Bakhsh was employed to play the Shehnai. Ali Bakhsh would play the Shehnai and Bismillah would sit captivated for hours on end. Slowly he started getting lessons in playing the instrument and would sit practicing throughout the day. For years to come, the temple of Balaji and Mangala Maiya and the banks of the Ganga became the young apprentice's favorite haunts, where he could practice in solitude. The flowing waters of the Ganga inspired him to improvise and invent ragas that were earlier considered to be beyond the range of the Shehnai. अब जब बिस्मिल्ला खान 3 साल के थे, तो उनकी मम्मी उनको अपने अंकल के घर ले गई, मामा के घर ले गई, जो बनारस में था, जिसको हम वाराणसी कहते हैं आजकल. वाराणसी, यू नो, इट्स लाइक इट्स अ प्लेस फुल ऑफ टेम्पल्स. ओके, तो बिस्मिल्ला वॉज, जब वो वहाँ बैठता अपने अंकल्स को शहनाई बजाते देखकर, तो वो उनको एकदम मंत्र मुग्ध होकर उनको सुनता रहता. और जो उनके अंकल थे उनका नाम था अली बक्स, और वहाँ पर विष्णु टेम्पल था बनारस में, वहाँ पर अली बक्स को शहनाई बजाने के लिए बुलाया गया था, वो वहाँ पर रोज़ शहनाई बजाते थे, ही वॉज एम्प्लॉयड ओवर देयर. फिर अली बक्स शहनाई बजाते और बिस्मिल्ला खान उनकी शहनाई सुनते, बहुत एकदम कैप्टिवेटेड होकर, कैप्टिवेटेड मीन्स एकदम बिना इधर उधर देखे वो अच्छी से उनकी शहनाई सुनते रहते. जब उनके अंकल ने देखा कि बिस्मिल्ला खान को इतना इंटरेस्ट है, तो उन्होंने उनको म्यूज़िक लेसन्स देने शुरू कर दिए, शहनाई बजाने वाले, और रोज़ वहाँ बैठकर वो शहनाई की ट्रेनिंग लेते बजाने की. और उसके बाद बहुत सालों तक बालाजी टेम्पल और मंगला मैया टेम्पल, और जब वहाँ, इफ़ यू गो टू वाराणसी, यू कैन सी द बैंक्स ऑफ द रिवर गंगा. ओके, वहाँ बैठकर वो अपनी शहनाई बजाते रहते, और अब वो धीरे धीरे बड़े हो रहे थे, और वो अपनी शहनाई अकेले में उनको बहुत पसंद था बजाना. तो ही इज़ टू सिट देयर इन फ्रंट ऑफ द रिवर गंगा, उनकी वाटर्स देखते हुए वो शहनाई बजाते रहते, और वो अब
अपनी शहनाई, ऐसे रागाज इन्वेंट कर दिए उन्होंने शहनाई से बजाते हुए, जिन्होंने सोचा था कि ये राग शहनाई पे नहीं बजा सकते, वो भी उन्होंने बजाना शुरू कर दिया. सो ही बिकेम एन एक्सपर्ट इन शहनाई वादन. At the age of 14, Bismillah accompanied his uncle to the Allahabad Music Conference. At the end of his recital, Ustad Faiz Khan patted the young boy's back and said, "Work hard and you shall make it." With the opening of the All India Radio in Lucknow in 1938 came Bismillah's big break. He soon became an often heard Shehnai player on the radio. अब जब वो 14 साल के हुए, when he was 14 years, तो एक बार बिस्मिल्ला खान अपने अंकल के संग अलाहाबाद म्यूज़िक कॉन्फ्रेंस में गए और उन्होंने इतना अच्छा शहनाई वादन किया वहाँ पर. तो वहाँ पर एक और एक उस्ताद बैठे थे, उनका नाम था फैयज़ खान. उन्होंने उसके शहनाई वादन सुन के वो बहुत खुश हो गए और उन्होंने बोला, अच्छा बेटा वर्क हार्ड करो और अगर आप वर्क हार्ड करोगे आप ज़रूर कुछ बन के दिखाओगे. और यही हुआ बिस्मिल्ला खान के साथ. तो व्हाट हैपेंड देयर, ऑल इंडिया रेडियो लखनऊ में 1938 में ओपन हुआ और उसके साथ उनको बहुत सारे, अब रेडियो का इनॉग्रेशन होगा कहीं पर, इफ़ इट ओपन्स दे नीड मेनी पीपल ओवर देयर. तो उन्होंने बिस्मिल्ला खान का, सबसे पहले उनको नाम याद आया तो उन्होंने बिस्मिल्ला खान को अपने शहनाई प्ले करने के लिए रेडियो पर बुलाया. वो उनका सबसे बिग ब्रेक उनको मिल गया. सो ही वॉज़ लकी टू गेट द बिग ब्रेक. लकी के संग नेचुरली टैलेंट भी था क्योंकि वो 3 साल से शहनाई सीख रहे थे और वो उनको बहुत प्यार था शहनाई से. When India gained independence on 15th August 1947, Bismillah Khan became the first Indian to greet the nation with his shehnai. He poured his heart out into Raag Kaifi from the Red Fort to an audience which included Pandit Jawaharlal Nehru, who later gave his famous Tryst with Destiny speech. तो जब इंडिया को इंडिपेंडेंस मिला 15th अगस्त को 1947 को, तो सब लोग बहुत खुश थे और सब लोग ने अपने रेडियोज ऑन कर लिए और सबको सबसे पहले क्या सुनने मिला, बिस्मिल्ला खान का शहनाई वादन. और जब उसने वो राग जो कैफी है उसने रेड फोर्ट से बजाया और उसने अपना पूरा दिलो दिमाग से वो राग बजाया और सब जो ऑडियंस वहाँ बैठी थी वो इतनी खुश हो शहनाई वादन सुनकर. और उसके साथ साथ वहाँ पर पंडित जवाहरलाल नेहरू वॉज द फर्स्ट प्राइम मिनिस्टर, तो ही गेव स्पीच ऑल्सो एंड द नेम ऑफ स्पीच वॉज ट्राइस्ट विद डेस्टिनी. बिस्मिल्ला खान हैज़ गिवन मैनी मेमोरेबल परफॉर्मेंसेस बोथ इन इंडिया एंड अब्रॉड. हिज फर्स्ट ट्रिप अब्रॉड वॉज टू अफगानिस्तान वे किंग जाहिर शाह वॉज सो टेकन इन बाय द मैस्त्रो दैट ही गिफ्टेड हिम प्राइजलेस पर्शियन कार्पेट्स एंड अदर सोवेनर्स. द किंग ऑफ अफगानिस्तान वॉज नॉट द ओनली वन टू बी फैसिनेटेड विद बिस्मिल्लाज म्यूजिक. Film director Vijay Bhatt was so impressed after hearing Bismillah play at a festival that he named a film after the instrument called Goonj Uthi Shehnai. The film was a hit and one of Bismillah Khan's compositions, Dil Ka Khilona Hai Toot Gaya, turned out to be a nationwide chart buster. Despite this huge success in the celluloid world, Bismillah Khan's venture in film music were limited to 2, Vijay Bhatt's Goonj Uthi Shehnai and Vikram Srinivas' Kannada venture, Sanadi Appanna. I just can't come to terms with the artificiality and glamour of the film world, he said with emphasis. अब बिस्मिल्ला खान ने बहुत सारे मेमोरेबल परफॉर्मेंसेस दे चुके थे इंडिया में और बहुत बार वो अब्रॉड भी चले गए थे. जब वो अब्रॉड गए तब उन वो अफ़गानिस्तान गए जहाँ वहाँ पर किंग जाहिर शाह थे और उनको इतना पसंद आया उनका शहनाई वादन कि उन्होंने उनको बहुत सारे प्राइजलेस पर्शियन कार्पेट्स जो बहुत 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 कॉस्टली होते हैं और अफ़गानिस्तानी चीज़ें दी उनको. और उनके उसके साथ साथ बहुत सारे लोग जो बिस्मिल्ला खान थे उनके म्यूज़िक से बहुत इम्प्रेस थे. उनमें से एक वन ऑफ द पर्सन वॉज विजय भट्ट. व्हेन ही हर्ड बिस्मिल्ला प्लेइंग द शहनाई ही नेम्ड अ फिल्म आफ्टर द इंस्ट्रूमेंट. उन्होंने फिल्म बनाई गूंज उठी शहनाई
और उसके बाद वो फिल्म बहुत बड़ी हिट हुई और बिस्मिल्ला खान का एक बहुत अच्छा कॉम्पोजिशन था उसमें, लाइक आई टोल्ड यू बिफोर, दिल का खिलौना है टूट गया, एंड इट वॉज अ वेरी वेरी नेशन वाइड चार्ट बस्टर, माने बहुत ही हिट गई वो फिल्म। और उसके बाद फिर विक्रम श्रीनिवास कनाडा में एक मूवी बनाई जिसका नाम था सनाधी अपन्ना, और उन्होंने भी वहाँ पर बिस्मिल्ला की शहनाई के ऊपर उन्होंने फिल्म बनाई। पर एज़ यू नो, हर एक को बॉलीवुड या सेल्यूलॉइड वर्ल्ड सूट नहीं करता। ऐसे ही बिस्मिल्ला खान एक म्यूजिशियन थे, उनका लव म्यूज़िक में था, उनको आर्टिफिशियल चीज़ें पसंद नहीं थी, उनको लगा सेल्यूलॉइड वर्ल्ड बहुत आर्टिफिशियल है, तो इसलिए उन्होंने वहाँ ग्लैमर का वर्ल्ड उन्होंने लीव कर दिया, एंड ही लेफ्ट दैट वर्ल्ड, और उन्होंने अपना कॉन्सेंट्रेशन पूरा अपनी शहनाई वादन पर कर दिया। अवार्ड्स एंड रिकग्निशन केम थिक एंड फास्ट। बिस्मिल्ला खान बिकेम द फर्स्ट इंडियन टू बी इन्वाइटेड टू परफॉर्म द प्रेस्टीजियस लिंकन सेंटर हॉल इन द यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका। ही ऑल्सो टुक पार्ट इन द वर्ल्ड एक्सपोजिशन इन मॉन्ट्रियल, इन द कान्स आर्ट फेस्टिवल, in the Osaka Trade Fair. So well known did he become internationally that an auditorium in Tehran was named after him, Tahir Mosiq Ustad Bismillah Khan. So ab kya hua, as you see, people who are hard working, who are devoted, jaldi jaldi unko awards or recognition milne lage, and he became the first Indian jisko लिंकन सेंटर हॉल में बुलाया गया परफॉर्म करने के लिए, जो यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका में है, और वहाँ पर उसके बाद उन्होंने वर्ल्ड एक्सपोजिशन मॉन्ट्रियल में भी गए, फिर वो कान्स आर्ट फेस्टिवल में गए, ओसाका ट्रेड फेयर में गए, हर जगह उनका नाम इंटरनेशनली ही बिकेम वेल नोन, और उनके बाद उसके बाद तेहरान में एक ऑडिटोरियम का नाम उनके नाम पर रखा गया। नाउ नेशनल अवार्ड्स लाइक द पद्मश्री, द पद्म भूषण एंड द पद्म विभूषण वे कन्फर्ड ऑन हिम। तो उनको सारे नेशनल अवार्ड रियली ग्रेट पर्सन्स को मिलते हैं, पद्मश्री, पद्म भूषण, पद्म विभूषण, उन सब से वो सम्मानित करे गए। इन 2001 उस्ताद बिस्मिल्ला खान वॉज अवार्डेड इंडियाज हाइएस्ट सिविलियन अवार्ड, द भारत रत्न, विथ द कवेटेड अवार्ड रेस्टिंग ऑन हिज चेस्ट एंड हिज आईज ग्लिंटिंग विथ रेयर हैप्पीनेस, ही सेड, ऑल आई वुड लाइक टू से इज टीच योर चिल्ड्रन म्यूजिक, दिस इज हिंदुस्तान्स रिचेस्ट ट्रेडिशन, इवन द वेस्ट इज नाउ कमिंग टू लर्न आवर म्यूजिक। तो उस्ताद बिस्मिल्ला खान को 2001 में इंडियाज़ हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड से सम्मानित किया गया, दैट इज़ द भारत रत्न। अब वो बहुत खुश थे और अब वो अवार्ड उन्होंने अपने चेस्ट पे रखा। सो उस्ताद बिस्मिल्ला खान सेज व्हाट ही हैज़ टू से टू एवरीवन, वो कहते हैं, मैं सिर्फ इतना चाहता हूँ कि आप सब लोग चिल्ड्रन को म्यूज़िक सिखाइए, क्योंकि हिंदुस्तान को सबसे रिचेस्ट ट्रेडिशन है, जो क्लासिकल म्यूज़िक है वो एक रिचेस्ट ट्रेडिशन है, और आजकल जो पीपल फ्रॉम द वेस्ट हैं, जो बाहर हैं, अब्रॉड हैं, वो सब भी यहाँ इंडिया में हमारा म्यूज़िक सीखने के लिए आ रहे हैं। सो ही सेज अपने बच्चों को म्यूज़िक भी स्टडीज़ के साथ एक म्यूज़िक में भी इंटरेस्ट जगाओ। In spite of having travelled all over the world, Khan Saab, as he's fondly called, is exceedingly fond of Banaras and Dumrao, and they remain for him the most wonderful towns of the world. A student of his once wanted him to head a Shehnai school in the USA, and the student promised to recreate the atmosphere of Banaras by replicating the temples there. But Khan Saab asked him if he would be able to transport River Ganga as well. Later, he is remembered to have said, "That is why whenever I am in a foreign country, I keep yearning to see Hindustan. While in Mumbai, I think of only Banaras and the holy Ganga. And while in Banaras, I miss the unique math of Dumrao." अब बिस्मिल्ला खान को प्यार से सब लोग खान साहब कहते थे, और वो बहुत सारी जगहों पर ट्रैवल कर चुके थे, और एक बार उनको एक अपना स्टूडेंट मिला और उन्होंने बोला कि आप एक काम करो, मैं यूएसए में आपके लिए बनारस जैसा एटमॉस्फेयर बना दूंगा, बनारस जैसे टेंपल्स बना दूंगा, और आप यहीं रहो और यहीं पर एक शहनाई स्कूल खोलो, और मैं चाहता हूं कि आप यहां पर रहकर सबको शहनाई वादन सिखाइए। तो उन्होंने बोला,
आप सब कुछ बना दोगे, पर क्या आप जो रिवर है होली रिवर गंगा, क्या आप वो भी ला सकते हो यहाँ यूएसए में? जब मैं गंगा को देखता हूँ तभी मेरे को अपनी शहनाई वादन करना पसंद है। और वो बोलते हैं जब भी मैं कोई फॉरेन कंट्री में रहता हूँ मुझे अपना हिंदुस्तान ही याद आता रहता है, जब मैं मुंबई जाता हूँ तब भी मुझे बनारस और होली गंगा जो रिवर है वही याद आती है, और जब मैं बनारस में होता हूँ तब मुझे अपना गाँव डुमराव याद आता है। तो ही इज़ वेरी टाइड अप टू हिज रूट्स एंड ही लाइक्स दोज प्लेसेस वेयर ही हैज़ एक्चुअली लर्न द ABC ऑफ शहनाई वादन। उस्ताद बिस्मिल्ला खान्स लाइफ इज अ परफेक्ट एग्जाम्पल ऑफ द रिच कल्चरल हेरिटेज ऑफ इंडिया, वन दैट एफर्टलेसली एक्सेप्ट दैट अ डिवाउट मुस्लिम लाइक हिम कैन वेरी नेचुरली प्ले द शहनाई एवरी मॉर्निंग एट द काशी विश्वनाथ टेम्पल। उस्ताद बिस्मिल्ला खान पास्ड अवे ऑन 21st August 2006 एट द एज ऑफ 90 आफ्टर अ प्रोलॉन्ग्ड इलनेस। ही वॉज गिवन अ स्टेट फ्यूनरल एंड द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया डिक्लेयर्ड वन डे ऑफ नेशनल मॉर्निंग। अब हम कहते हैं कि इंडिया में नेशनल इंटीग्रेशन है, अब हम क्या देखते हैं, उस्ताद बिस्मिल्ला खान इज अ मुस्लिम, पर वो क्या कर रहे हैं, वो अपनी शहनाई कहाँ प्ले कर रहे हैं, जो काशी विश्वनाथ टेम्पल है इतना फेमस टेम्पल है, ऑल ओवर द वर्ल्ड पीपल कम टू विजिट काशी विश्वनाथ टेम्पल, वहाँ पर वो अपनी शहनाई प्ले करते हैं। सो यू कैन इमेजिन इंडिया ऐसी जगह है जहाँ पर मुस्लिम्स टेम्पल्स में भी शहनाई वादन करते हैं एंड एवरीवन एक्सेप्ट्स इट लाइक अ नॉर्मल थिंग। तो टू रिलीजियंस यहाँ पर मिक्स हो रहे हैं, इंटरमिक्सिंग ऑफ रिलीजियंस, एक मुस्लिम प्लेइंग इन अ हिंदू टेम्पल, सो दैट इज़ द ब्यूटी ऑफ इंडिया। एंड उस्ताद बिस्मिल्ला खान जब 90 ईयर्स के थे तो वो चल बसे 21st August 2006 को, बहुत टाइम से वो बीमार थे और वो 90 ईयर्स पर वो चल बसे, और जब वो चल बसे ही वॉज गिवन अ स्टेट फ्यूनरल। स्टेट फ्यूनरल माने गवर्नमेंट की तरफ से जो सलामी देकर उनका फ्यूनरल किया गया, और उस दिन एक दिन का नेशनल मॉर्निंग भी रखा गया, एक दिन की लाइक हॉलीडे था। सो दैट इज़ ऑल अबाउट द लेजेंड अबाउट बिस्मिल्ला खान, अ वेरी ग्रेट पर्सन एंड अ ग्रेट शहनाई प्लेयर। Bye bye all of you. I'll meet you in the next session. Thank you one.